Hello friends, today I am going to unboxing an action camera which is from Captcha. Now I delivered this product from Amazon in Amazon ने बिल्कुल on time ने मेरे को ये प्रोडक्ट डिलीवर कर दिया। बहुत अच्छा लगा। आज सुबह कुरियर वालों ने मेरे फ़ोन किया कि आपका डिलीवरी प्रोडक्ट आ गया। मैं तो बहुत खुश रहा। ऑन टाइम में मेरा डिलीवर आ गया और मैं सुबह उठ के ये लेने के लिए चला गया। अभी देखते हैं ये अनबॉक्सिंग कैसे किया जा सकता है। मैं तो ये ब्लेड से तोड़ दिया। अभी आपको एक डेमो देने वाला हूँ कैसे ये निकलती है, कैसे अंदर में ये देखती है, हाउ इट लुक लाइक्स। पहले ये देख लेती है वे ये टेक में क्या क्या लिखा हुआ है। मैं आज सुबह भी ये लिया था। मैं बहुत एक्साइटेड था क्योंकि ये मेरा फर्स्ट एक्शन कैमरा है फ्रॉम अमेज़न। आई विल बाय दिस प्रोडक्ट। नाउ आई गोइंग टू इनसाइड। This is the view of the fake kit of the camera 4K Sports Ultra HD DV। ये वाटर स्टैंड का है। 30 मीटर का डीप हम लोग जा सकता है फॉर रिकॉर्डिंग एनीथिंग एल्स अंडर द वाटर। और 16 मेगापिक्सल का कैमरा है। 4K रिजोल्यूशन है। 4K रिजोल्यूशन बहुत अच्छा है। और ये हमें भी मिलता है 64 GB मेमोरी कार्ड का कैपेसिटी, 173 डिग्री एंगल का व्यू। वाईफाई भी मिलता है। हम लोग चैट कर सकती है विथ कंपेटेबल टू Xiaomi, Samsung, Apple or anything else which is from Android। और वाईफाई दिया बहुत अच्छा कर दिया। और हमें देखती है कैसा है, क्या क्या दिया है। यहाँ में MIC है कि नहीं अंदर देखने पड़ेगा। MIC होने से बहुत अच्छा है, लेकिन यहाँ में माउंट बहुत सारा दे दिया। मैं बिल्कुल बाहर से नहीं खरीदने पड़ेगा फॉर माउंट के लिए। अभी देखते हैं अंदर में क्या है क्या नहीं है। वाओ, हाउ इट लुक लाइक्स फ्रेंड्स। बिल्कुल अच्छा लगता है ना, है कि नहीं। वाओ, दिस इज द कैमरा, दिस इज द व्यू ऑफ द कैमरा, दिस इज द front view, this is the LCD screen, this is the rear view। मैं अभी देखती हूँ कैसे ये खोला जा सकता है। ये वाटरप्रूफ रेजिस्टेंट है। ये वाटरप्रूफ का कवर है। बहुत अच्छा कवर, बहुत हैवी कवर है। ये स्टैंड माउंट है। यहाँ में ऐसे पेस्ट किया जा सकता है। बहुत अच्छा लगा है देखने के लिए। मैं फर्स्ट टाइम आई बोट एन एक्शन कैमरा। पहले मैं एक DSLR लिया था फ्रॉम स्नैपडील। अभी मैं मिंत्रा से, और मिंत्रा नहीं है सॉरी, ये अमेज़न से ये लिया। वो इतना टाइट है, एक मिनट रुकने पड़ेगा। दोस्तों देखिए, ये खुलने के लिए मेरे को बहुत दिक्कत हुआ। इतना जोर से फंसा हुआ है यहाँ में। मैं बिल्कुल नहीं करूँगा अभी। नाउ लेट्स सी हाउस द इनसाइड। बहुत अच्छा लग रहा है मेरे को ये देखने के लिए। ये 4K यहाँ में लिखा हुआ है। दिस इज़ द स्विचिंग मोड एंड देयर इज़ वाईफाई। दिस इज़ द लेंसेज ऑफ द कैमरा एंड दिस इज़ क्या बोलते हैं इसको, चार्जिंग पॉइंट सॉकेट। ये है HDMI पोर्ट और ये माइक्रो SD कार्ड का स्लॉट है। ये है MIC का मीन्स होता है जब हम लोग रिकॉर्डिंग कर सकता है तब हम लोग जो आवाज़ करता है वो साउंड यहाँ में रिकॉर्ड हो जाता है। और दिस इज़ द स्क्रीन लेंसेज ऑफ द कैमरा। ये 2 इंच का है। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा लगा है। और देखने पड़ेगा ये स्क्रीन का रिजोल्यूशन क्या है क्या नहीं है। दिस इज़ द 2 की फॉर नेविगेशन द स्क्रीन एंड दिस इज़ द स्पीकर। बहुत अच्छा लगा है। और ओके बटन है फॉर
navigate anything else. और यहाँ बैटरी का कवर कहाँ गया, ये कहाँ रख दिया हमें, अभी देखते हैं ये क्या है। ये माउंट है फॉर बाइक हेलमेट के लिए माउंट है, बहुत अच्छा चीज़ दिया है। और ये है, ये कहाँ लगा जा सकता है ये पता नहीं है, जब ट्राई करूँगा तब पता चल जाएगा। ये है बाइक के लिए और बाइसाइकिल के लिए फॉर माउंटिंग द कैमरा एंड रिकॉर्ड while we riding the bike or bicycle. And this is the mounting pit. This is also a hanger for the camera. Hanger कैसे hang कर जाए, this is the mic USB port. This is also a stand mount. ये साइड ऐसा ही लगता है हम लोग कार में फ्रंट साइड में लगा जा सकता है ये कैमरे को। थ्रू दिस माउंट पेट, दिस इज टू stick bar for hanging the action camera. This is the cloth for cleaning the lenses, and this is the charging adapter. Now we see inside how is the capacity of the charger. Power adapter input 1 to 220 volt का है, 1000 mAh output है, बहुत अच्छा है for this camera. And this is also a ये क्या कटिया हम भूल गए अभी। This is another piece of a cover of the water resistant device. ऑटो निकल सकते हैं। फिर ये हम लोग ये यहाँ में लगा जा सकता है। दोस्तों देखिए सेम है, सेम प्रोडक्ट है। और ये भी एक माउंट पेट है, और ये फॉर रेस्टिंग द कैमरा while hanging with the help of hanger. This is another mount pad. This is another mount pad, and this is the main thing. This is the manual of the camera. हम लोग ये ज़रूर देखने चाहिए। कोई भी लोग मैनुअल नहीं देखता है, ऐसे वो लोग कैमरा और एनीथिंग चीज़ को ऑपरेट करने के चला जाते हैं। फॉर operating anything we have to go at first theoretically, then we have to go practical one. So guys, मैं बिल्कुल ये देख के वो कैमरा चलाऊंगा, क्योंकि मैनुअल बहुत अच्छा चीज़ है। मैनुअल ऐसे नहीं दिया है हम लोगों को, मैनुअल हम लोगों को देता कैसे हम लोग उस चीज़ को हम लोग ऑपरेट कर सकते हैं। ये बहुत अच्छा का इंस्ट्रक्शन यहाँ में लिखा हुआ है दोस्तों, बहुत अच्छा का चीज़ है। मैं भी वो एक्सेसरीज को यहाँ में डाल देता है, क्योंकि मेरा सीट में सारा का सामान स्क्रेटेड हो गया। दोस्तों मैं एक भूल गया, ये है प्लास्टिक कवर। ये प्लास्टिक कवर से बहुत अच्छा से ये बॉक्स को रैप किया। उसका बाद अमेज़न का बॉक्स में मेरा वो डिवाइस डाल दिया। ये बहुत अच्छा तरीके से अमेज़न ने हम लोगों को पैक करके दिया है। ये देखने के लिए भूल ही गया था। ये क्या है, ये तो एक बार देखा है। ये है अभी निकल गया। और ये बैटरी का कवर दोस्तों देखती है अभी बैटरी का कैसा है कैसा नहीं है। This is the one lithium ion battery. Now we insert like this.
ऐसे करके इसे डाल दिया जा सकता है. So this is guys, this is the action camera which is delivered from Amazon.in. This is also my experience for me because I for the first time bought an action camera for videoing, for vlogging my channel. So guys, don't forget to subscribe my channel and also like. दोस्तों देखते रहिए कैसे ये देखती है. मैं अभी ये चालू करके आप लोगों को सामने पेश करूँगा. ये है स्विचिंग मोड है. अभी देखता है ये स्विच ऑन होगा कि नहीं होगा. मेरे को लगता है यहाँ में बैटरी भी नहीं है. बैटरी मीन्स चार्जिंग भी नहीं है. मोड है. इतना टाइम से ये स्विच ऑन नहीं हुआ है. देखती है ये चार्जिंग करने के बाद स्विच ऑन होगा कि नहीं होगा. दोस्तों मैं आप लोगों को ये नहीं दिखा पाया कि जब ये स्विच मोड को ऑन किया है तब एक कैमरा कैसा साउंड देता है, ये स्क्रीन कैसा दिखता है. मैं ये नहीं देखा पाया है क्योंकि यहाँ में जो बैटरी दिया है बैटरी में चार्ज नहीं है. सो I charge the battery. So I charge the battery and at home and choosing on the camera. This is how it looks like. This is the screen view of the camera. It is about 170 degree angle coverable. बहुत अच्छा लगता है ये कैमरा का. और स्क्रीन जो यहाँ में ये पेश किया जा सकता है. ये फोन डैशबोर्ड को बहुत अच्छा दिखती है इस कैमरा में. दोस्तों बहुत अच्छा चीज़ है. आप लोग बिल्कुल ये कैप्चा का कैमरा ले लीजिए और एंजॉय कीजिए फॉर एच मोमेंट. कैप्चा ने ये लॉन्च किया 2017 दिसंबर में. ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट है. मैं 2 महीने से ये देखा हुआ है और रिव्यू पढ़ते हैं. लोगों कैसे रिव्यू देता है, लोगों का एक्सपीरियंस कैसा है ये कैमरा लेके. बिल्कुल ये कैमरा बहुत अच्छा होगा. आगे में भी बहुत अच्छा रहेगा. ये 1 ईयर वारंटी है थ्रू ऑल इंडिया प्लस 90 डेज एक्सटेंडेड वारंटी मिलेगा कंपनी की तरफ से. दोस्तों ये है मेरा कैप्चा का एक्शन कैमरा. सो गाइस देखते रहिए मेरा आगे का वीडियो. स्विच ऑफ हो गया. गुड बाय. दोस्तों और एक दुखी की बात है. मैं आज बिल्कुल आप लोगों का सामने थोड़ी इस कैमरा कोई भी एक्शन शूट नहीं कर पाया क्योंकि मेरा आज खूब बिजी डे है. मैं जब टाइम मिलूँगा तब आप लोगों के सामने ये कैमरा का वीडियो क्वालिटी कैसे दिखता है कैसे नहीं है और 4K रिजोल्यूशन यहाँ में लिखा हुआ है. लेकिन लिखा हुआ है ठीक है लेकिन यहाँ का वीडियो क्वालिटी कैसा है वो देखने के लिए बिल्कुल मेरा चैनल में आप लोग रहिए और सब्सक्राइब में की दीजिए मेरा चैनल को फॉर अपकमिंग एनी प्रोडक्ट. और ख़ास तौर से ये कैमरा का वीडियो कैसी होती है ये भी देखने के लिए
ज़रूर मेरा चैनल का सामने आप लोग रहिए। ये मेरा तरफ से गुजारिश है आप लोगों के लिए।